ये है हमारा i3 12th जनरेशन। ये देख सकते हैं 12th जनरेशन। इसकी आज हम विंडो करेंगे। 16 GB इसकी रैम है और इसकी 128 GB इसका MB कार्ड है। 128 MB कार्ड है इसका, ठीक है। अब ये मशीन है इसकी, ये देख सकते हैं आप, गेमिंग मशीन है ये देखिए। ये मशीन है इसकी, ये देखिए, ये मशीन है ये वाली।